Hey guys, welcome to another video of Airsoftgunindia। Airsoftgunindia के नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है एंड आई एम गोना गिव यू क्विक, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस जो है लंबे कुछ दिनों से डाल रहे थे, तो आई विल ट्राई टू मेक इट एज क्विक एज पॉसिबल। दिस इज Dan Wesson 715 4 इंच रिवॉल्वर। आपने 715 का 2.5 इंच रिवॉल्वर का वीडियो देख लिया है, यू मस्ट हैव सीन इट। नहीं देखा है तो गो एंड वॉच इट, उसमें डिटेल में बताया गया है। इसका ये 4 इंच वर्जन है एंड दिस लुक्स लाइक एग्जैक्टली पाइथन। ये पैलेट वर्जन है 715 का। दिस इज इट। ये पाइथन 357, अगर आपने मैग्नम देखा है हॉलीवुड की मूवीज तो यू मस्ट हैव सीन, ये उसका ही एक कॉपी है एंड इट इज़ अ फुल मेटल वन। ये बहुत ही भारी गन है, अराउंड 1 किलो है। आपने हॉलीवुड की मूवीज देखी होंगी तो आपने देखा होगा 357, दिस इज 357 और एग्जैक्ट कॉपी है। आप देख सकते हो यहाँ पे रेल भी लगा रखा है, क्योंकि अगर फ्लैश लाइट वगैरह लगाते हैं न्यूयॉर्क वगैरह, आपने अगर देखा होगा न्यूयॉर्क की मूवीज वगैरह सब में ना हॉलीवुड में, तो दे पुट अस को एक फ्लैश लाइट लगाते हैं एंड दे यूज इट। तो उसका इन्होंने रेप्लिकेट करने की कोशिश किया है एंड इट इज़ मेड बाय Dan Wesson। Dan Wesson जो है डेनमार्क की कंपनी है, बट नाउ दे आउटसोर्स इज टू ताइवान। आई डोंट नो ये ताइवान में बना है या फिर इन्होंने अपने डेनमार्क में बनाया है। गाइस, इसका जो बेसिक स्पेसिफिकेशन ये है कि ये फुल मेटल का है। ये पार्ट जो है रबराइज्ड है एंड 242 mm की इसकी लंबाई है, 160 ग्राम इसका वेट है, 4.5 mm का पैलेट लगता है इसके अंदर, 2.7 जाउल जो है इसका पावर है और 125 मीटर या 410 FPS जो है इसकी पावर है। मतलब ये रफली बरेटा 92 FS के पैलेट जितना ही है। अब मैं आपको इसको दिखाने लगा हूँ कि हाउ टू लोड द BB और हाउ टू लोड द पैलेट। तो ये पैलेट वाला था, हाउ टू लोड अ पैलेट। सो यू टेक दिस। BB और पैलेट में एक बेसिक डिफरेंस जो है इन मॉडल में ये है कि पैलेट आप जो है इसके बैक से लोड करते हो यहाँ से, और BB वाले में आप सामने से पुश करके लोड करते हो। तो ये एक डिफरेंस है। आई थिंक जो बैक से अगर आप लोड करोगे पैलेट तो ये बहुत देर तक पैलेट जो है सेल के अंदर रहेगा एंड देन इट स्टेज इन अ बैरल। तो थोड़ा सा जो है पावर अच्छा मिलता है, थोड़ा सा स्टेबिलिटी अच्छा मिलता है। सो आई पर्सनली लाइक जो पैलेट जो बैक से लोड करते हैं। सो दिस इज इट गाइस। ये CO2 पावर्ड है, इसके अंदर 12 ग्राम का CO2 लगता है। दिस इज अ 12 ग्राम CO2। तो आप इसके अंदर CO2 जो है लोड करते हो। आई हैव टू डू इट फ्रॉम दिस साइड। सो यू जस्ट पुल इट, आप यहाँ से खोलते हो। Dan Wesson ने नए गन्स में जो है इसके अंदर ही Allen की डाल रखा है। तो यू टेक दिस, आप यहाँ से खोलते हो एंड यू जस्ट लोड अ CO2 राइट हियर एंड देन यू कीप ऑन फायरिंग। तो काफ़ी अच्छी गन है गाइस, वेरी नाइस। इसके अंदर भी इन्होंने मेटल का काम किया है। रबराइज पार्ट जो है बहुत ही थोड़ा है, विच इज़ वेरी नाइस। तो अगर आपको ये ऑर्डर करना है मे बी अगर मैं अपलोड करूंगा तो आई विल गिव यू द डिस्क्रिप्शन। आप वेबसाइट पे आकर इसकी डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो। ये गन बहुत कम आती है, वेरी लिमिटेड पीसेस। तो दैट्स इट गाइस। आप हमें फेसबुक पे फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। सो thank you so much guys. Follow us on Facebook, Instagram, subscribe to this channel and hit the bell icon so that you can get a regular update. See you guys. Peace out.